मैं यहाँ पे आई थी बारिश में वीडियो बनाने के लिए, तो वीडियो बनाने आके थोड़ा सा भीग गई हूँ और भीगते ही मेरा छींक शुरू हो गया। साड़ी पहन के आई थी यहाँ, मतलब छत पे वीडियो बनाने के लिए। हल्की हल्की बारिश हो रही थी, तो इसलिए मैं आई थी छत पे वीडियो बनाने के लिए। तो सर पे पानी गिरा नहीं तो छींक शुरू हो गया। दिखाते हैं। पता है कौन से गाने पे मैं वीडियो बनाने वाली थी, फिर मुझे गाना ही नहीं मिला। गाना ढूंढते ढूंढते बारिश मतलब तेज़ हो गई। सावन ने आज तो मुझको भिगो दिया, इस गाने पे मैं वीडियो बनाने वाली थी। ये मेरी लाज ने मुझको डुबो दिया, ऐसी लगी दरवाज़ा बंद हो गया। ऐसी लगी हरी सोचो मैं क्या मैंने पा लिया, क्यों मैंने खा लिया, चुप क्यों है बोल दो, संग मेरे डोल दो, मेरी ताल से ताल मिला। ये मुझे पता नहीं, अब सर्दी अगर लग गया, इस सर्दी लगेगा तो 3 दिन से पहले नहीं छूटेगा। वीडियो तो नहीं बना पाई, सर्दी बना लिए। तो वैसे अच्छा ही है बारिश हो रहा है, क्योंकि बहुत दिन से गर्मी से बहुत बुरा हाल है। पता है आप लोगों को कि सच में कितने दिन से मतलब बारिश नहीं है यहाँ पे। सब पूरा मतलब गर्मी से सबका बुरा हाल है। तो अच्छा है कि बारिश हो रहा है। सब कुछ चाहिए, धूप भी चाहिए, बारिश भी चाहिए, सब कुछ चाहिए। तो मैं अच्छे से क्या बस साड़ी पहनी थी, ये पूरा नहीं दिखेगा यहाँ पे, बस साड़ी पहनी थी वीडियो बनाने के लिए। बनाए हैं 2-3 रील बनाए हैं इंस्टा पे, लेकिन क्या है ना, मैं साड़ी पहन के एक वीडियो बना, मतलब बारिश में एक वीडियो बनाने वाली थी। सावन में बनाने वाली थी, लेकिन सावन में तो बारिश ही नहीं आई। हमारे यहाँ पे तो सावन अभी आए हैं, तो इसलिए सोची थी कि अभी सावन का वो जो गाने में है ना, तो उसमें बनाने वाली थी। सावन में तो बारिश ही नहीं हुई, बस हल्का हल्का सा बारिश, हल्की हल्की सी वो बनाई थी ना वो। चलिए नीचे चलते हैं, वीडियो तो अब नहीं होगा।
तो वेलकम बैक टू माय चैनल। स्नीजिंग वीडियो तो मैं नहीं बनाने वाली थी, सच में नहीं बनाने वाली थी स्नीजिंग वीडियो, बताया थे आप लोगों को। लेकिन अब वीडियो बनाने के चक्कर में थोड़ा भीग के मेरा शुरू हो गया, तो सोचा चलो कैमरा मोबाइल हाथ में ही है तो ऑन कर लेते हैं। आप लोगों का जो रिक्वेस्ट है वो भी पूरा हो जाएगा, और मतलब जब शुरू हो ही चुके हैं मुझे मतलब ठीक शुरू होते हैं तो मतलब एक लगातार 2-3 होके ही रुकते हैं। बारिश मतलब हो नहीं रही थी और बारिश आते ही मुझे सर्दी लगा दी है। तो स्नीजिंग वीडियो डालते ही मुझे पता है कि मुझे और मतलब रिक्वेस्ट मिलेगा कि नेक्स्ट पार्ट ले आऊँ मैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि मतलब मैं ये वीडियो भी मैं नहीं बनाने वाली थी, लेकिन मुझे मतलब मेरे कुछ फ्रेंड है जो शुरू से मेरे साथ है, तो उनके रिक्वेस्ट पे ही मैं ये वीडियो बना रही हूँ। जो मेरे हर वीडियो को मतलब मुझे हर दिन फॉलो करते हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो, फ्रेंड है, भाई है, तो आप सबके लिए ये वीडियो, क्योंकि मैं तो नहीं बनाने वाली थी स्नीजिंग वीडियो। और दोबारा ये हो सकता है कि यही लास्ट हो, क्योंकि और नोज़ ब्लोइंग मैं नहीं बनाऊंगी। आप सबसे रिक्वेस्ट करके मैं बोल रही हूँ कि नोज़ ब्लोइंग वीडियो मैं नहीं बनाऊंगी। ये स्नीजिंग ही नहीं बनाने मतलब नहीं बनाने वाली थी, फिर अभी मुझे अचानक से ज़ुकाम हो गया, तो मैं सोचा बस इसी दिन का मुझे इंतज़ार था कब मुझे ये मतलब ज़ुकाम हो जाए और मैं वीडियो बना लूँ, क्योंकि नेचुरल जो है ना मैं वही दिखाना चाह रही थी, इसलिए। तो आज तो वैसे भी मतलब बस थोड़ी देर के लिए आई थी मैं, ये स्नीजिंग का रिक्वेस्ट था इसलिए। तो कहना बाय बाय, आप सब अच्छे से रहना, खुश रहना और स्वस्थ रहना, और मेरे सारे फ्रेंड के लिए ढेर सारा प्यार। आप सब मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हो, मुझे इतना प्यार दे रहे हो, तो मेरे तरफ से भी आप सब के लिए ढेर सारा प्यार। आप सब हमेशा खुश रहना, स्वस्थ रहना और मेरे साथ बने रहना। चलो आज का वीडियो बस यही तक, बस इतना सा ही लेके आई थी। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट था सच में, तो आप सबके लिए ये वीडियो।